भाई खांसी हो रही है मेरे को बता दो राजंती खांसी की तो आसान दवाई से हैं। खांसी की तो काली मिर्च ले ले 10 ग्राम अच्छा और पीपल ले ले 10-20 ग्राम, अच्छा अनार दाना ले ले 40 ग्राम, अच्छा जोखार ले ले 5 ग्राम। हैं, इन चारों चीजा ने मिला ले अच्छा और इनका पाउडर बना ले। हैं, 80 ग्राम गुड़ लेके और इसकी चटनी सी बना ले। अच्छा चाशनी ही चाशनी से हाँ चाशनी से हाँ फिर ये इसका मैं घेर ले हाँ तो वह फिर चटनी बन गई ना। फिर दिन में 3 बार 1-1 चम्मच छोड़नी अच्छा और यह चाट ले। खांसी हो किसी भी और वही तरह सांस उठ रहा हो हाँ दम न्यू जमा दबा से छत्ती हाँ छाती दबस है बलगम नहीं आउंदा हो कब सो से तो उसकी दवाई तैयार रामबाण से तो करूंगी बन यह बेशक ले ले तने फिर बताऊं कि एक बार ना समझ मत आ कि ले फिर बता फिर बताऊं ना समझ में आई हो तो ना काली मिर्च 10 ग्राम, हाँ पीपल 20 ग्राम, अच्छा अनार दाना 40 ग्राम, जोखार 5 ग्राम अच्छा और 80 ग्राम गुड़ की चटनी बनानी चाशनी उसमें मिला और उसमें ये पीस की मिला ले 3 चम्मच अपनी दिन में एक चम्मच ले हाँ 1-1 चम्मच क्या कर लेने वाला पानी गलत दूध गया ले ना किम्मा नहीं लेना अच्छा एक लीमू चाटनी है अलावा मिट्टी तो गुड़ में हो जाएगी हाँ। चाशनी सी बन की हाँ और तो वह चाट लो खांसी तो बिल्कुल नहीं रहेगी। यह बात पक्की है भाई और यह दवाई भाई मेरे चैनल देखनी है सब सुन लो सब न बताऊं सो भैया बहुत बढ़िया दवाई है। शिष्याओं सुन माओ से के बोलूं सर है उसने के बोल दी से दारू का नाम और किम बदल दी से खांसी की दवाई वह आवा सही तो यह वह नशा कर दे से आराम को नहीं हो और यह दवाई से नैया करके देखो खांसी तुरंत आराम अल्कोहल और फिल्म हुआ उनमें वाल को पल को भाई मन्ना नहीं कर हाँ है तो सब भण भैया ने मेरी हाथ जोड़ के राम राम या दवाई कर लियो भाई मैंने बताइयो भाई कितना फायदा है खांसी हो रही है उसका ठीक।